जीवन के रंग वर्तमान एवं भविष्य की जीवंत करतल ध्वनियों का प्रतीक मात्र है। वर्तमान से पीछे छूटा भूत तो जीवन के अवधूत होने का लैंडमार्क है। बेवल कर देने वाली अनेकों रंग, कभी कभी उत्तेजना उत्साह तो कभी कभी निस्तेज कर देने वाली मर्मांतक प्रतीक होती है। कभी ना थकने वाली पथिक की जिज्ञासा का कारण बनती है तो कभी उहा खो एवं अभिलाषा की अभिव्यक्ति भी। कहना ना होगा कि विषम से विषम कठिनाइयों ने पथ रोकने की कुचेष्टा की होगी। अंततः जीवन के रंग अपने रंगारंग स्वरूप में पथ का प्रदर्शक बना होगा। नर्क के गर्त तक विस्तारित कभी ना समाप्त होने वाला आज जीवन के अंतरंग पल भी प्रमाणित हुए होंगे। कभी प्यार तो कभी मनोहार और मन में टाव किसी अभिव्यक्तियां किसके जीवन तरंग को नहीं छेड़े होंगे। शुरू होने के वे क्षण क्षणिक थे जो ना जाने किस अभिलाषा में बीत गए। बचपन की वे घड़ियां ना जाने कैसे बचपन की हो चली। तारों में खुले आकाश के नीचे ना जाने क्या ढूंढते थे। किन किन आकाश गंगाओं ने जीवन की अटखेलियां देखी। ना जाने किन किन ने अपने अधरों को गोल सा किया होगा। पर पूछता है जीवन, तुम सभी ने क्या देखा। सुबह की लाली ना जाने क्यों मुस्कुराती है, पर आज वह बात नहीं जो तब थी। नंगे नंगे पाँवों को जमीन का स्पर्श बचपन के उन क्षणों में सुहाने लगते थे, पर उनसे ज़्यादा धरती को गुदगुदाते रहे होंगे। धरा की छटपटाहट हर सुबह हर हाल उन पाँव का स्पर्श पा लेने को आतुर सी थी। आकुलता कभी कभी मन को व्यथा भी प्रदान करती है। ना जाने किस घड़ी में क्या हो जाए, कौन जानता है। जीवन की पगडंडियों पर कौन कौन मिल जाए और कौन कौन बिछड़ जाए। वक्त को पैर नहीं पंख होते हैं। शायद इसलिए वक्त के कटने न कटने का आदी हो जाना पड़ता है। वक्त के पंखों का क्या, कब फड़फड़ाएंगे और कब उखड़ जाएंगे। रह जाए अन्य के अलावा तड़पड़ाहट। बचपन अब न रहा, जवान सा हो गया। अनजान रास्ते पर मन तो है ही मन चला। सरपट घोड़े की चाल ढाल सी कसी कमर, ना जाने किस दौड़ को जीतने को चाहत पाले है। अनेकों रंग मन को सरोबोर किए हैं। अनजान पथ में साथी बहुत हैं। घोड़े की कसी हुई मुद्रा किसी नहीं भाती। दर्शक तो अनेक घोड़ों की दौड़ का आनंद से ही लेते हैं। जीत जाने की जिद में घुड़सवार घोड़ों के बल पर ही अपनी आस टिकाए होते हैं। कालखंड के इस आरोही पल में ना जाने कितनी कल्पनाएं साकार होंगी। ना जाने कितनों की रीढ़ की हड्डियां टूटी होंगी और तो और नाच दौड़ने की शपथ भी खाई होगी। अंधड़ों एवं तूफानों की फिक्रा परस्त झंझावत दिल के टुकड़े टुकड़े करने के अवसर में बैठे नहीं होंगे, बल्कि वे कहीं न कहीं अपने मजबूत इरादों को साकार कर रहे होंगे। अपने मजबूत इरादों के बल पर कोई न कोई उनके मंसूबों को तोड़ने के लिए आतुर होगा। जीतने की अनेकों कार्यशैलियों का उद्भव भी होगा और अंत में ठोकरें भी
उसकी लड़खड़ाने में मदद करेंगी। परंतु कभी कभी ठोकरें भी दौड़ में एक कदम आगे निकल जाने में मदद करती हैं, और कभी कभी ज़मीन दोज भी। कोई निश्चित सूत्र नहीं है, बस इतना ही है कि जीवन के अटूट क्षण ना जाने क्यों टूटते से लगते हैं, परंतु उन क्षणों को संजो लेना उन्हें अपने ना छू सकने के अभिमान को समाप्त कर देता है। सरल तो नहीं, पर अरल किसी विषाक्तता जीवन के सोमपान की तरह ही कर पाना संभवतः कुछ को सौभाग्यशाली बना पाती है। संग्राम जैसा जीवन बहुत ही सरल बन जाता है। अनेकों अर्थों में एवन की भाग्यशाली ठौर भी कितनों को मिलती है। फिर भी एवन की आकंठ डूबी आकांक्षा स्वभावगत आती है। चिर एवन तो चिर प्रतीक्षित है, पर वह भी नहीं होता। शाम की धुंधलकी का अनुभव तो सभी को होता है, परंतु जीवन के धुंधलके का क्रम तो संभावित है। जीवन क्रम में इसका आना आनंद की कमी क्यों करता है? क्योंकि समय के पंखों की फड़फड़ाहट अब कम सी लगती है। अब वक्त की कमी नहीं, बल्कि उसकी अधिकता सताती है। जिस वक्त की रफ्तार बहुत हुआ करती थी, अब ना जाने क्यों बंद हो चली है। लगता है वक्त भी मनुष्य की जीवन के सापेक्ष है, ना कि जीवन वक्त के सापेक्ष है। संतोष इतना कि ऋषि मुनि भी शर्मा जाए। अपने जीवन के रंगारंग उत्सव में ठीक वैसा ही अनुभव होता है जैसा कि किसी सामान्य उत्सव के बाद। क्रमिक युग पथ में अपने को स्वर्णाक्षरों में अंकित करा लेने की आतुरता अब व्याकुल मन के साय में छाया प्राप्त करने के लिए परेशान है। जीवन उत्सव के लिए भंडारित पदार्थों से अब मोह भंग हो रहा है। फिर क्यों जीवन की आपाधापी में अनेकों साजो सामान का आयोजन हुआ। शराबोर थी जिंदगी अनेकों प्राकृतिक रंगों से, आशाओं एवं सपनों की लड़ियों में। धरती के स्पर्श की कामना थी आज भी, उसकी गोंद ही जीवन को सदैव भाई। उसकी गोंद ही जीवन को सदैव भाई। जीवन के रंग वर्तमान एवं भविष्य की जीवंत करतल